हेलो भाई लोग, वेलकम टू माय फास्ट वीडियो एंड फास्ट ब्लॉग। भाई लोग, आज का जो दिन है मेरे लिए बहुत ही स्पेशल है क्योंकि आज मैं लेने जा रहा हूँ मेरा ड्रीम। मैंने भाई सुबह सुबह सो के उठ गया, जल्दी जल्दी करके सब कुछ करते हैं और उसके बाद रेडी होते हैं मेरा ड्रीम लेने के लिए। तो आप लोग भी पूरा वीडियो जरूर से लास्ट तक देखना और अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना। और भाई लोग, सुबह ये है मेरे 3 लक्ष्मी माता और मेरा हालात कुछ ऐसे बार बार सेट कर लेते हैं। मेरा हालात कुछ ऐसा है। तो भाई लोग, ब्रश करने के बाद मैं अभी चाय ले लिया। अभी चाय खा के आप लोगों के साथ भाई मिलता हूँ चाय फिनिश करके। तो भाई लोग, कुछ टाइम के बाद हमने डिसाइड कर लिया हमें जाना है मार्केट, तो इसके लिए मैं एकदम रेडी होके अभी निकाल रहा हूँ भाई जल्दी जल्दी करके पूरा मार्केट के लिए। वीडियो में पूरा रहना। और भाई लोग, कुछ टाइम के बाद 2 मिनट बाद ही हमें एक ऑटो मिल गया, तो भाई ऑटो लेके सीधा निकलते हैं मार्केट और इसके बाद मिलते हैं। और भाई लोग 20-25 मिनट बैठने के बाद ऑटो करके हम लोग आ गए हमारे इधर के मेन मार्केट में। तो अभी भाई देखते हैं भाई कौन से स्टोर पे जाते हैं हम लोग और भाई मोबाइल देखते हैं कौन से स्टोर पे मिलता है। तो पहले पेमेंट कर देते, जो कार का होता है पेमेंट कर देते हैं ऑटो का, और उसके बाद आप लोग के साथ मिलते हैं पूरा दुकान पर। लोग हम आ गए अभी पहले स्टोर पे और भाई एक पूछते हैं भाई OnePlus Nord 2 तो ये है आपके पास? तो देखते भाई भैया को मैंने पूछ दिया है, देखते भाई। तो भैया एक वेरिएंट लेके आ गए भाई, ये OnePlus Nord 2 नहीं है भाई, CE2 वाला है। तो भैया को मैंने बोला नहीं ये होगा भाई, मैं नहीं लेने वाला हूँ। तो गाइस, पहले दुकान पे जाने के बाद भैया के पास नहीं था, तो हम लोग घूम रहे हैं अभी। और भाई दूसरे स्टोर के आने के बाद भैया बोल रहे हैं हमारे पास है, लेकिन 2-3 घंटा वेट करने के बाद ही आप लोग को मिलेगा, हमें मंगवाना पड़ेगा कहीं से। तो हम लोग इधर भाई तीनों वेट कर रहे हैं, मैं, मेरे पापा और मेरा एक छोटा भाई, हम दोनों इधर वेट करते हैं भाई बहुत टाइम के बाद। देखते कब तक आता है फ़ोन। और भाई कुछ देरी के बाद ही हम भैया के पास आ गए फ़ोन। तो भैया अभी खोल रहे हैं भाई साहब इतने दिन वेट करने के बाद फ़ोन में अभी मेरे सामने है भाई साहब। क्या लग रहा है भाई, गजब का फ़ोन है भाई साहब। और जेट फक कलर लिया है मैंने, और इसका रैम है 8 GB वाला वेरिएंट लिया है मैंने। और अभी भैया इसको अनबॉक्सिंग कर रहे हैं भाई, दुकान का ओनर ही है भाई, भी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं जल्दी जल्दी। भाई साहब अनबॉक्सिंग कर दो भाई, हमें देखना है भाई, कितने दिन का भाई सपना है मेरा। तो अभी अनबॉक्सिंग करने वाला है भाई पूरा, और निकल गया भाई, गजब का भाई फ़ोन है भाई साहब। बताना भाई आप लोग को कौन सा वाला कलर अच्छा लगता है, ब्लैक, और भाई मेरा तो जेट फक कलर ही अच्छा लगता है। कमेंट करके आप लोग बताना आपका चॉइस कौन सा है। तो भाई जल्दी जल्दी भाई अभी इसको सेटिंग कर लेते हैं और इसके बाद हमें फ़ोन लेके भाई साहब को 2-3 फ़ोटो लेना है भाई घर पे जाने के बाद। तो आप लोग को वीडियो अभी अच्छा लग रहा है तो भाई लोग आप लोग ज़रूर से लाइक कर देना, और चैनल पे नए तो भाई सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मेरा फास्ट वीडियो और फास्ट ब्लॉग है। लोग इतने दिन से देखा हुआ सपना जाके आज मेरे सामने है, और आज ही पूरा हुआ मेरा सपना। तो भाई लोग आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो भाई लोग वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना, और भाई लोग चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना, ताकि आप लोग भाई मैं न्यू वीडियो डालूँ तो आप लोग देख सकते हो। तो इसलिए सब्सक्राइब कर देना भाई। सामने मैं 1-2 फ़ोटो डाल देता हूँ।